अस्सलाम वालेकुम। मौसम की तब्दीली के साथ इस वक्त हर घर में बच्चों को खांसी चल रही है। हमारे यहाँ पेरेंट्स सबसे पहले केला और दही बच्चों का बंद कर देते हैं, क्योंकि ये ख्याल पाया जाता है कि केला और दही दोनों चेस्ट इन्फेक्शंस करते हैं, खांसी करते हैं और इनसे रेशा बनता है। तो अक्सर पेरेंट्स का ये सवाल होता है कि क्या हम सर्दियों में बच्चों को केला और दही ना दें। तो आज हम बात करेंगे कि केले और दही के क्या फ़वाइद हैं, क्या वाकई इनसे रेशा पैदा होता है और क्या हमें अपने बच्चों को सर्दियों में ये दोनों चीज़ें देना बंद कर देनी चाहिए या नहीं।